बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। दिन में प्रचंड खरा राति में प्रबल ठंडा सर्वनिम्न तापमात्रा 3.5 डिग्री सर्वाधिक तापमात्रा 35 डिग्री रेकर्ड। आगो को आहरी तताइब खरा एपटे आसुचे आउ एक लघुचाप राज्य हो पारे प्रबल वर्षा एने सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। वृद्ध और शिशु सावधान घर बाहर मना आहरी 2 दिन थराइब शीत। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आजिर ताजा खबर। तेज यहाँ संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक वीडियो को शेयर करनी। जदि आपण मैंने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेज राज्य में पाणीपाग एवं सामान्य परिवर्तन देखा दिन में प्रचंड खरा होता बेले राति में प्रबल ठंडा अनुभूत हो। राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा 3.5 डिग्री रेकर्ड कर बेले सर्वाधिक तापमात्रा 34 डिग्री रेकर्ड कर। तेज झारसुगुड़ा कंधमाल और सुंदरगढ़ जिलार राति में प्रबल शीत होता बेले दिन में प्रचंड खरा होता देखा मिलूँ। तेज आसंता 4 ରୁ 5 दिन मध्य राति तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री बढ़िबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कुआଯାଇଛି। फल राज्य में धीरे धीरे शीत कमिब। आज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और कटक जिले में हल्का मध्यम धरण कुहुड़ी अनुभूत हो। कालीठू कुहुड़ीर मात्रा आहरी बढ़िब। तेज राजधानी भुवनेश्वर में तापमात्रा 15 ରୁ 34 डिग्री मध्य रहिबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कुआଯାଇଛି। आ सेपटे आसंता 24 घंटा भितर राज्यर अनेक स्थान में आहरी 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत खसिब रातिर तापमात्रा। एथिस झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिले में आसंता 2 दिन शीत लहरी प्रभावित हेबो बोली कुआଯାଇଛି। गतकाली राति में राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा जी उदयगिरी और किरेई 7.6 डिग्री रेकर्ड कर। राउरकेला 8 डिग्री भुवनेश्वर 16.5 डिग्री और कटक 16.6 डिग्री रेकर्ड होछि। अन्यपटे एवं दिन तापमात्रा अधिक रही बेले आकाश सफा जो खरा प्रबल होपटे पुणी आसूची आउ एक लघुचाप एने सूचना देछि पाणीपाग विभाग।